નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ આઠ વિષય હિન્દી નો પાર્ટ બે નો અભ્યાસનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશનની ચર્ચા કરીશું જો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત મુદ્દો કે સંબંધને ચાર પાંચ વાક્ય पहलू मरुभूमि जिस प्रदेश में दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है उसे मरुभूमि या रेगिस्तान कहते हैं मरुभूमि में वर्षा बहुत कम या बिल्कुल नहीं होती यहाँ पानी के लिए दूर दूर तक भटकना पड़ता है कहीं कहीं ऐसे स्थान होते हैं जहाँ भूमि के पानी नहीं निकलता ऐसे स्थानों में मरु उद्यान कहते हैं मरुभूमि के लोग प्राय ओट पर प्रवास करते हैं इसलिए ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है कच्छ के तीन बड़े शहर मांडवी और मुंद्रा। ये कच्छ के तीन बड़े शहर हैं। मांडवी अत्यंत सुंदर बंदरगाह है, है। यह बड़ा प्राचीन नगर है यहाँ राजमहल पवन चकिया तथा समुद्र तट दर्शनीय है भूज वैशवशाली नगर है આગળ વધારતા પહેલા આપણી એપ્લિકેશન ની માહિતી લઈ પ્લે સ્ટોર માં જઈને વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તેમાં મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી આપ્યા બાદ પેજ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટી ત્યારબાદ આ પેજ ખોલતા ધોરણ ખુલશે ગમે તે ધોરણ પર ક્લિક કર્યા બાદ તેમાં વિષય જોવા મળશે કોઈપણ વિષય પર ક્લિક કરીને પાઠ જોવા મળશે પાઠ પર ક્લિક કર્યા બાદ પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાળા સુધી પોથીના સોલ્યુશન જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા त्रीजू कच्छ में स्थित धार्मिक स्थल है भद्रेश्वर नारायण सरोवर लखपत तथा हाजीपी कच्छ के मुख्य धार्मिक स्थल है भद्रेश्वर प्राचीन जैन यात्रा धाम है यहाँ संग से बना 2500 वर्ष पुराना जिनालय भूकंप के खंडित हो गया था अब आधुनिक ढंग का उनका पुनर्निर्माण किया जा रहा है नारायण सरोवर पौराणिक धार्मिक स्थान है यह रामायण काल का माना जाता है लखपत में सिखों का गुरुद्वार है हाजीपुर मुसलमानों का पवित्र स्थान है चौथो कच्छ के ऐतिहासिक स्थल साबरमती के उत्तर में धोलावीरा एक ऐतिहासिक स्थल है यहाँ भारत की अति प्राचीन मोहन संस्कृति के अवशेष पाए गए हैं। लखपत में गुरु नानक की स्मृति से जुड़ा प्राचीन स्थल है किसी समय यह एक समृद्ध नगर था यहाँ का किला पुराने इतिहास की याद दिलाता है प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलो आप अपनी पाठशाला में किसी यात्रा पर गए हो उसका अपने शब्दों में कीजिए उत्तर पिछले वर्ष दीपावली की छुट्टियां में हमारी पाठशाला की तरह से माउंट आबू का प्रवास आयोजित किया था प्रवास में 45 विद्यार्थी और तीन शिक्षक थे आबू रोड तक की यात्रा हमने ट्रेन से की आबू रोड से माउंट आबू जाने के लिए हम राजस्थान परिवहन निगम की बस में सवार हुए। दूर से आबू पर्वत दिखाई दिया बस का मार्ग घुमावदार था बस की गति में बहुत ही धीमी थी दोनों ओर भयानक खाइया थी लेकिन हरियाली और ठंडे पवन के झोंके सुख दे रहे थे बहुत ऊंचाई पर पार करने के बाद हमारी बस रघुनाथ मंदिर के पास खड़ी हो गई उस समय सुबह के दस बज रहे थे उस समय वहाँ बड़ी चहल पहल थी सड़कों पर मेटा रोड जीपे दौड़ रही थी जगह जगह पर टूरिस्ट गाइड सेंटरों होटलों याद आवास साइन बोर्ड लगे हुए थे हम पहले से ही सुरक्षित एक लॉज पे उतर गए कमरे में जिनमें आधुनिक सुविधाएं थी भोजन और विश्राम के बाद हमें ऐतिहासिक मंदिर देखने गए वहीं की कला देखकर हम दंग रह गए देवरानी जेठानी का मंदिर सबसे सुंदर था उनकी नक्शकाली और शिल्प बार की देखने लायक थी अगले दिन हमने टोड्रॉक और पोलो ग्राउंड देखा फिर हम वशिष्ठ श्रम गए अचल बढ़ रहे पर शिस्त कृपा देखी हम अबूदा देवी के मंदिर भी गए नकली तालाब के हमने नौका विहार का मजा लुटा एक दिन हमने आबू के सबसे बड़े शिखर गुरु शिखर पर पर चढ़ गए दर्शन किए वहाँ के ऊंचे शिखर पर घंट बजाया और उसकी मधुर ध्वनि का आनंद लिया हमने वहाँ के ब्रह्म कुमारी ईश्वर सीय विद्यालय की मुलाकात की हम वहाँ तीन दिन रहे सबने मिलकर खूब आनंद किया उस प्रवास की यादें अभी तक हमारे मन में ताजा है बीजो आपने किसी की यात्रा पर वर्णन किए और अपने मित्र को पत्र लिखे उत्तर चौदह सदगुरु सोसाइटी भक्ति नगर अहमदाबाद बीस नवंबर बेहजार तेरह आज सुबह ही तुम्हारा पत्र मिला यह जानकर बहुत खुशी हुई कि तुम्हारी माताजी अब पूरी तरह स्वस्थ हो गई है हम दस दिन पहले काश्मीर के दर्शन के लिए गए थे दो दिन पहले ही वहाँ से लौटे पहले हम नैनीताल गए थे उसके बाद जैसा सुना था वैसा ही पाया उसकी परिक्रमा करने में सचमुच बड़ा मजा आया हम नैना देवी के दर्शन करने गए देवी की सुंदर मूर्ति ऐसी लगी कि जैसे अभी बोल उठेगी फिर हम श्रीनगर गए सचमुच सुंदर नगर है हमने सारा नगर घूम कर देखा इसलिए की सुंदरता हमें हमारे मन मोह लिया उसमें हमने शिकार में बैठकर जल विहार का आनंद लिया बुलर और सबर जिले हमने बहुत बड़ी अच्छी लगी लेकिन वे डल का मुकाबला तो नहीं कर सकती श्रीनगर और पहल के बीच केसर की वारिया से आ रही खुशबू ने हमें मदमस्त कर दिया शालीमार और निशांत मार्ग में घूमते हुए स्वर्ग के नवन के घूमने जैसा आनंद आया मैंने वहां के कई स्थानों पर फोटो खींची कुछ फोटो तुम्हें भेज रहा हूँ। शेष मिलने पर तुम्हारा मित्र आलो प्रश्न त्री दिए गए शब्द में पहेलिया का निर्माण कीजिए पहलो आकाश में रहता हूँ रात भर चमकता हूँ दिन में छिप जाता हूँ सूर्यस्त होने के बाद फिर नक निकल जाता हूँ चमचम चम चमता -चम -चम रहता हूँ मौन प्यारे बच्चों बताओ कौन सितारा गणपति जैसा मुंह है मेरा काया खूब विशाल सबसे बड़ा जानवर मैं मस्त है मेरी चाल हाथी मेरे रहने पर अंधेरे की नहीं चल पाती मेरे दो साथी है और बाती चिराग नान का मंदिर हूँ सरस्वती का घर हूँ आओगे यदि मेरे पास पाओगे विद्या का प्रकार पाठशाला थैंक यू